गाइस आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि कीबोर्ड टच साउंड को कैसे ऑफ़ कर सकते हैं और कीबोर्ड साउंड को आप कैसे बंद कर पाएंगे। तो आज हम बताने वाले हैं, तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सिंपली आप देख सकते हैं कि आइकन से शो हो रहे हैं, तो आपको सेटिंग्स पे जाना है। तो क्लिक करते ही सेटिंग से ओपन हो जाएगा। तो जैसे आप इस पर कीबोर्ड ओपन करते हैं, इसमें साउंड शो हो रहा है, तो कैसे कीबोर्ड साउंड को आप बंद कर सकते हैं। तो इसके लिए सिंपली आपको जाना होगा साउंड एंड हैप्टिक्स पे। तो साउंड एंड हैप्टिक्स पे जाकर आपको स्लाइड करना है एंड कीबोर्ड फीडबैक पे जाकर इसको यहाँ से टर्न ऑफ कर देना है। तो देखते हैं कि कीबोर्ड साउंड आपके फ़ोन पे ऑफ हो जाएगा और कोई भी साउंड कीबोर्ड पे शो नहीं करेगा। तो इस तरीके से कीबोर्ड साउंड को बंद कर सकते हैं। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो।